All right. Hello guys, welcome to Saturday Night Live. I hope I'm audible. Thank you so much for joining today again this early. I can see a few of you on the comment section. Sabit Chaudhary, Arsene Rift, Dan Sinner, Loser Rank. Thank you so much, brothers, for joining. So guys, we have very good fixture today between Thala versus Karan. So we're going to have a good session today. And thank you so much for all the support, guys. And along with me, I have today Subhan with me. Hi, Subhan. How are you? I'm fine. What about you, Steve? How are you? I'm doing really great, brother. It's been a wonderful week for us. You know, last week we had a good match between Ovais and Emerald Manish. And again, now we are with one more fixture here. Thala versus Karan. So, guys, I think this is a very great matchup between Thala and Karan, as Karan uses Asuka and Thala uses Yoshi. Let's see what happens. Yes. Let's see what happens. So before we move into this matchup, guys, I'm just inviting both the players. But before we move in, let's little talk about the format. So this is a race to 10, guys. First person to reach 10 wins will win this race. You can see race to 5 is written, but correction is required. So this is race to 10. Guys, there is two characters to choose from for both the participants. And first stage of the match will be random, and winner cannot change the character. Loser can change the character of stage. Character is changed, then stage must be selected at random. No custom costumes, ensure fair play all the time. So guys, thank you so much. Sabko dhanyavaad, sab ne hume join kiya this early. Raven Ravi, thank you so much, brother. So guys, hamara voice, mera aur Subhan ka dono ka clear hai. Please ek thumbs up de dijiye. और आज का बहुत अच्छा फिक्चर है बिटवीन करण एंड कला का, गाइस. सो एक्साइटिंग है हम भी. सो लेट्स सी कि आज का दिन कैसा रहता है. एंड आप सब ने हम लोग को इस अर्ली ज्वाइन किया, उसके लिए थैंक यू वंस अगेन. प्रो गेमिंग इंडिया, कैन यू कंफर्म आवर वॉइस? सुमान का और मेरा वॉइस दोनों का बढ़िया है, बता दीजिए एक बार थम्स अप करके. और जैसे ही आप लोग बता देंगे तो वी विल मो हेड. यार एडी की यहाँ पर मैच ही चल रहा है. दो कैरेक्टर लॉक है गाइस, दो कैरेक्टर्स खेलेंगे आज करण और कला. और जो फर्स्ट स्टेज होगा वो हमेशा की तरह रैंडम रहेगा. अगर कोई बंदा हारता है तो इधर कैरेक्टर सेलेक्ट कर सकता है या तो स्टेज सेलेक्ट कर सकता है. नो कस्टम कॉस्ट्यूम्स अलाउड नहीं है गाइस. सो कस्टम कॉस्ट्यूम अलाउड नहीं है. और उसके बाद जो आखिरी जो हमारा है वो है एंश्योर फेयर प्ले ऑल द टाइम. सो विद दिस वी कैन गो हैड एंड यू नो गेट इनटू द लॉबी. मगर अभी फिलहाल मुझे वेटिंग है ताला का. सो वी विल वेट फॉर हिम टू जॉइन. आई थिंक ही जॉइंड. So after this, we will right away go into the lobby and we will start the game. Suman, you want to add anything today? मैंने आज poll details नहीं डाले, but 8 बजे तक का जो Instagram का poll था, that was saying 50% for both the participants. So दोनों के लिए equal support है guys आज. So let's see who will be on top today, whether it's Thala or Karan. यहाँ पे Round 2. Fight. मैं गेम किसी और को ऐड करना चाहता था, कोई और ऐड हो चुका है लॉबी में. सो हमें वेट करना पड़ेगा थोड़ी देर. और हम गेम भी चल रहा है. या
अरे पोस्टर ला के भूल नहीं गया यार, वो लॉबी में जाना भी सही नहीं है, बिकॉज मैंने जिसको बुलाया था वो बंदा आया नहीं, कोई और आ गया लॉबी में, तो एक मिनट के लिए वेट करना पड़ेगा। तो प्लीज होल्ड ऑन करिए गाइस, दिक्कत समझिए, बहुत दिक्कत है। Alright, so we are live and we have both the players lobby में आ चुके हैं, so we are good to go now. Actually क्या हुआ था, AD ने join कर लिया था इससे पहले, फिर से AD ने join कर दिया, एक मिनट मुझे कुछ करना पड़ेगा, मैंने ताला ब्रेकफास्ट भेजा है लेकिन Silva, hello. हाँ जी. Do one thing, you just disband this session and make a new session with to make the rest two places private. No, I have kept the places two private only, but AD is joining. I am being one place. So, Tala ko main request bhej raha hu. But only because, finally is here. Mere bars bahut kam aa rahe hain. Finally, as Tala to restart. I think will this work? I'm getting just one bar with him. I have asked him to rejoin this session. I accept him kar liya hai. So we need to see whether this will go on or not. Dekhna padega ek bar mein kaise chalega. Aur ye ek aisa hota hai kya Steam pe ki first time? Because haan issue to hota hai, bar ka to kuch nahi pata, kabhi kuch hota hai kabhi kuch hota hai. Let's see ki ये स्ट्रीम पर करने के बाद, बिकॉज़ स्टीम पे मैं पहली बार इनफैक्ट स्टीम पे कर रहा हूँ, मतलब ये मैच आप देख रहे हो, इट इज़ द फर्स्ट टाइम डूइंग, सो आई एम कंप्लीटली अनअवेयर ऑफ स्टीम्स फंक्शनैलिटी कैसे काम करता है। सर एक बार में भी चल जाता है बिकॉज मेरे पास तो मैच आ रहा है, अब उन दोनों के बीच में उन्होंने एक्सेप्ट किया तो इसका मतलब उनके बार्स आ रहे होंगे, राइट? Yes, I think bar आ रहे होंगे उनके, और देखते हैं match start हो गया, so let's get on begin. हाँ, let's show the begin. Let's all right guys, चलिए guys finally match start. So आज commentary भी कौन है? Okay, Brand Sinner आज commentary मेरे साथ है. Sound ठीक नहीं है, sound ठीक नहीं है यार, मेरी तो दिक्कत है. Maybe शायद game का volume थोड़ा कम कर दो तो हम शायद audible हो. Commentary पर मैं हूँ कारीगर उस सुभान उस पारस वाला, और साथ में हमारे सिंगर. हाँ जी भाई, मेरे साथ कारीगर सुभान है और मैं आर्क रेट्रो अकाशिवा. सो गाइस, थोड़ा सा थोड़ी सी दिक्कत मुझे दिख रही है साउंड की, बट एनी हाउ पहले ये मैच में चलते हैं, राउंड 1 फिर देखते हैं. ओके सर, तो यहाँ पर ये मैच स्टार्ट हो गया, वन ब्लॉकेबल के साथ स्टार्ट किया, फ्लैश भी डाल दिया साथ में उन्होंने. यहाँ पर करण को इस चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि ब्लॉकेबल और फ्लैश से कैसे डील करना है, क्योंकि योशी के पास ये दोनों चीजें जो है उसके मेन टूल्स होते हैं. यहाँ पर पेशेंस रख रहे हैं फुल, मगर सेटअप में फंस गया. यहाँ पर खुद के सेटअप में फ्लैश डाल दिया तो आई थिंक स्पीड हो गई. यहाँ पर फोक कर रहे हैं, हाँ यहाँ बहुत ही बढ़िया साइड स्टेप करते हुए करण बिल्कुल भी पेशेंस नहीं रख रहा है, कैरेक्टर के अंदर घुस रहे हैं टोटल योशी के अंदर.
पैरी की कोशिश, मगर वहां पे सूझबूझ के साथ खेला वहां। मत देखिए पहली पैरी पर ही और वॉल पर नहीं खत्म हो पाया, मगर यहाँ पर राउंड पूरा होते हुए सेकंड राउंड भी कलर ले गए। लेट्स सी सेट पॉइंट तले के लिए पहले मैच के लिए। हाँ ये थोड़ा वार्म अप होने में टाइम लगेगा करण को भी। यहाँ तला पूरे फुल करतब दिखा रहे हैं योशी से। It's a fun character, I think. Yoshi is very much fun character. बहुत ही बढ़िया कैन कैन यहाँ पर डालते हुए। बॉल पर जा पाएगा नहीं, शायद मुश्किल होगा। देखते हैं बॉल पर फंसा पाता है करण। नहीं यार यहाँ काउंटर था वो। और ये पनिश मिस करते हुए थोड़ा। बहुत ही बढ़िया यहाँ पर। So, थोड़ा इंजन गरम हुआ है अभी करण के सुगर का, देखते हैं क्या करते हैं आगे। और यहाँ पर ये अनरिवर्सिबल ग्रैब, ये क्या था वो, थोड़ा मिस हो गया यहाँ पर। और ये डाउन थ्री पोर्ट से परफेक्ट खत्म करते हुए टू रिवर्सल था जो रिवर्सल नहीं कर पाया इसका। ओ डाउन काफी हद तक करण ने यहाँ पर प्रेशर बना दिया था योशी के ऊपर, मगर फर्स्ट राउंड हमारे तला लेते हुए तो स्कोर है गाइस 1-0। हाँ अब दिख रहा है बात मेरे पास, राइट ऑटोमेटिकली पिक कर लिया, दैट्स अ गुड थिंग। ओके शिवान यहाँ पे ताला फर्स्ट मैच बोर्ड में तरफ एक पॉइंट बताते हुए यहाँ पे करण अच्छा खेले थर्ड राउंड पे, अच्छा कमबैक किया राउंड, बट अगेन ताला वाज इन कंट्रोल टू टेक दैट राउंड। यस ताला डिड डाउन फॉर बोर्ड 2 से विश पनिश अच्छे करे यहाँ पर ताला ने, लग रहा है वो पूरे अवेयर है। इवन एक पैरी भी हुई जो सुपर ने करी थी वहां पर भी उन्होंने उस पर मूव नहीं डाला। देखते हैं कि पैरी का किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं करण और फ्लैश का किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं तला। चलिए गाइस थैंक यू सो मच, वी हैव 19 पीपल ऑन द स्क्रीन, थैंक यू सो मच ईच एंड एवरीवन हु जॉइंड। ये बहुत नए बंदे हैं जिन्होंने ज्वाइन किया, उन सबको ऋषभ दमाल थैंक यू सो मच ब्रदर। सो यू आर वाचिंग सैटरडे नाइट लाइव विद मी शुभान टुडे, सो दिस इज रेस टू 10 वंस अगेन। The person who will reach first 10 win will win this race. And character lock है guys, दो characters, सिर्फ दो characters select कर सकते हैं बंदे। So आप देख रहे हैं कि दोनों अपने अपने main characters से अभी फिलहाल खेल रहे हैं। We need to see who will do the first character switch. So वो भी एक देखना होगा। So that strategy also we would need to see. But thank you so much guys whoever joined for the first time. तो यहाँ पर stage hammerhead है जो कि एक rectangle shape में है और ब्रेथ कम है, क्या लगता है आपको इस स्टेज में किसका फायदा होगा, योशी का या आसुका का? आई थिंक मैंने देखा है इस स्टेज पे आसुका काफी अच्छे खेलते हुए बंदों को मैंने, सो आई थिंक देखना होगा। बट जितना अवेयरनेस मैंने सुना है ताला का, सो प्रोबेबली ही वुड आल्सो इट वुड बी इक्वल फाइट मुझे लगता है। अगर आसुका से प्रेशर बनाया जाए वॉल पर तो बहुत ज्यादा असरदार होती है ये। तो यहाँ पर देखते हैं कि करण इसका वॉल का प्रेशर किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर अच्छा लीड मिल गया है तला को और बस वॉल पे एक बढ़िया कॉम्बो। तो कैन कैन डाल दी मगर साइड स्टेप हो गई यहाँ पर। ओ बैक थ्री का असर चालू हो गया है। यहाँ पर फुल इस्तेमाल करा है करण ने बॉल के प्रेशर का, देखते हैं फ्लैश डालता है या नहीं डालता योशी। बढ़िया पनिश यहाँ पर, पनिश ऑन पॉइंट पर। यहाँ पर करण बटन प्रेस कर रहे हैं जाके, जो कि उन्हें नहीं करने चाहिए। थोड़ा सा पेशेंस,
हाँ थोड़ा सा पैशन करण को रखना पड़ेगा यहाँ पर और ये स्प्रिंग किंग के साथ। चलिए रेज पेन देखते हैं। ओह निकल जा रहे थे मगर राउंड 3 ये तब का है फाइट। ये बोल डाउन फॉरवर्ड दोनों ने डाउन फॉरवर्ड को मारा बहुत ही बढ़िया काउंटर लेते हुए करण वॉल तक नहीं डैश मिस किया उन्होंने। ऑनलाइन है डाउन 1+2 का जो नीचे लो मार के इसका बहुत ही ज्यादा फायदा हो सकता है करण को यहाँ पर। ओ एकदम मुट्ठे के साथ ही लो का पनिश पैरी के साथ वाह अच्छा यहाँ पर थोड़ा सा चूके हल्का तलावो रेज ड्राइव के लिए ऑलरेडी रेडी थे। वॉल पर जा पाएगा अरे नहीं रिसेट मारा यहाँ पर तला ने। यहाँ पर तला कि जो इस ट्रेजेडी है यहाँ पर करण को समझनी पड़ेगी कि वो डाउन फॉरवर्ड 2 का जो इस्तेमाल कर रहा है एक अच्छी रेंज से तला अच्छे योशी के प्लेयर है इवन इंडिया में वन ऑफ द बेस्ट योशी प्लेयर है तो ही यूजिंग गुड सम ऑफ द मूव्स ऑफ योशी। मैच निकाल दिया तो 1-1 गाइस स्कोर इक्वल हुआ है ये इक्वलाइजर मारा है करण ने यहाँ पर बट पैरी हमने एक ही देखी अब तक वेट कर रहे हैं हम पैरी का करण कब पैरी निकालते हैं अपनी तो फिलहाल एक पैरी जो निकाला वो ताला ने निकाला है करेक्ट। हाँ यस नहीं पैरी निकाला था करण ने भी मगर वो मिस हो गई। हाँ वो मिस हो गई राइट। चलिए बहुत अच्छी बात है यहाँ पे करण ने यहाँ पे वापसी की 1-1 स्कोर बढ़िया इंटरेस्टिंग बना रहे हैं दोनों तो लंबा चलने वाला आकाश मौर्य देखते हैं कि आई होप कि जितना ज्यादा टक्कर का उतना देखने में मजा आता है व्यूअर्स को भी और हमें भी कमेंट में उतना मजा आता है। यहाँ पर आकाश मौर्य बोल रहे हैं कि डिफॉल्ट वाला रखना चाहिए कॉस्ट्यूम तना को बोल रहे हैं कॉस्ट्यूम चेंज करने के लिए। ये कॉस्ट्यूम जो है ये कस्टम कॉस्ट्यूम है क्या जो पहना है उन्होंने? सॉरी मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया आई वाज जस्ट विद इन द मैच की आई थिंक हमारे बंदे बता देंगे भाई कस्टम कॉस्ट्यूम का क्या वो No, I think it was a preset. He was asking to keep default dress. Ah, okay. Hey, Vishnu bhai, कैसे आप? तो यहाँ पर राणा जी भी है जो कि करण को बोल रहे हैं वो जीतेगा मुकाबला 50-50 है दोनों ही बहुत ही अच्छे प्लेयर्स है Let's see. कस्टम कॉस्ट्यूम नहीं है जस्टिस नेल्सन ने हमें कंफर्म कर दिया आशीष भाई ने थैंक यू भाई आज दिस इज प्रीसेट ओके थैंक यू आशीष भाई मेरे वॉइस अब आई थिंक लिटिल बेटर होगी इन कंपैरिजन टू शुभान बिकॉज आई हैव मेड लिटिल चेंज सो आई होप आप थोड़ा सा वॉइस में चल रही मैं खा लूंगा टेंशन ना लो टेंशन ना लो फिलहाल खाने का बहुत प्रेशर है पीछे डिनर टाइम हां I thought I was on mute. It's okay, no problem. चलता है. Mishima Dojo. Random stage selection. फिलहाल दोनों ने स्टेज कोई प्रेफरेंस स्टेज सेलेक्ट नहीं किया अभी, even though after losing one match respectively. Okay, क्योंकि अभी रास्ता लंबा है, 10 matches का है, so they wanna go random. Right. तो लेट्स सी यहां पर तला क्या चेंजेस करते हैं। हां जी मैं कह रहा था सुमन आपकी प्रैक्टिस कैसे चल रही टेकन की? मेरी प्रैक्टिस तो चलती रहती है फिलहाल तो सुबह से लेकर शाम तक टेकन बाकी खाना और सो जाना और क्या है। तो यहां पर मैच स्टार्ट हो गया और ये कॉम्बो अच्छा निकाला था मैक्स डैमेज का मगर एडर नहीं कर पाए। फिर एक बार डाउन फॉरवर्ड 2 का इस्तेमाल करते हो जिसका हमने पिछले मैच में बताया था कि बहुत अच्छी तरीके से तला उसको यूज कर रहे हैं और कॉम्बो भी ऑप्टिमम जा रहा है। ए बढ़िया प्रेशर यहाँ पर पूरा फाइट सॉरी
यहाँ पर पोकिंग के साथ करण अंदर घुस के पोकिंग कर रहा है योशी को। और ये करण बहुत ही अपने कॉम्बो मिस कर रहा है, मगर योशी भी मिस कर रहा है, तला भी अपने कॉम्बो मिस कर रहे हैं, मगर इवन हाउ ही मैनेज टू गेट सम डैमेज। गेंद डाउन फॉरवर्ड टू पे यहाँ पर खाया है करण ने। और ये यहाँ पर लोट है मैच पूरे अपने कब्जे में करते हुए साइड पॉइंट पर है तला, फॉलो निकालते हुए वो एक और काउंटर खाया यहाँ पर, एक और काउंटर खाया है यहाँ पर, पूरी काउंटर की लड़ी लगा दी है यहाँ पर तला ने, गेम अच्छी तरीके से एक और काउंटर यहाँ पर उन्होंने मारा, पूरी लड़ी लगा दी है काउंटर की यहाँ पर तला ने। परफेक्ट, पहला परफेक्ट मैच का देखने को मिला गाइस यहाँ पे तला के द्वारा, and again coming back to the points, taking the lead 2-2. यहाँ पर देखा शिवक किस तरीके से बैक टू बैक यहाँ तला ने काउंटर मारे हैं, उनका इवन जो वेक है वो रीड करते हैं उन्होंने, that was great, मजा आया थोड़ा देख के, जो साउंड होता है ना काउंटर का, मैं जंप टैकन खेलते हैं ये जो साउंड होता है ना काउंटर का, इसको सुन के अलग ही मजा आता है, लाइक सुकून सा मिलता है। लैग आई थिंक करण कह रहे हैं कि लैग लग रहा है, तो क्या कर सकते हैं, फिलहाल तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया मैच। गाइस बिफोर शिवान यू कैन टॉक लिटिल अबाउट दिस, जब तक ये आपके गेम के बारे में बताइए प्लीज। सो अभी क्या है, अभी मैं PSN पे खेल रहा हूँ बिकॉज आई लव PSN कम्युनिटी मच, मेरे सारे फ्रेंड्स PSN पर है, ऐसा नहीं है कि स्टीम पर नहीं है, स्टीम पर भी है। तो मोस्टली क्या होता है कि जो अच्छे प्लेयर्स होते हैं जैसे हमारे जिसपिन भाई हो गए, शाबान भाई हो गए, और भी बहुत सारे अच्छे प्लेयर्स हैं जो कि रात में ऑनलाइन आते हैं PSN पे, तो मोस्टली मैं रात में खेलने को इच्छा करता हूँ, अगर अभी थोड़ा फ्री हूँ तो इस वजह से दिन में भी खेलता हूँ। और काफी सारे कैरेक्टर्स को मैं देख रहा हूँ कि उनके अंदर क्या है, फिर उनका जम यूज कर सकते हैं, तो टैकन तो कितना भी खिला लो उतना कम है, सब साथ में मिलके खेलते हैं, जस्ट ग्रेट, PSN कम्युनिटी इज वेरी ग्रेट। बिल्कुल गाइस, जैसे जैसे आप लोग देख रहे हैं, अगर आप लोग को भी पार्टिसिपेशन करना है, इवन इफ यू वांट टू राउंड 1 टेक्स्टर्स फाइट, लेट अस नो, शर्ली चलिए लेट्स गेट इट। तो यहाँ पर करण मिनी कॉम्बो मार रहा है फुल कॉम्बो की जगह, तो जस्टिस भाई अब थोड़ा बहुत सही है, थोड़ा कुल्की सेट के बैठे हाँ, वो थोड़ा जरा मैंने कूलर चलाया था, थोड़ी गर्मी लग रही थी क्योंकि मैं दूसरे रूम में हूँ, तो अब मैंने वो बंद कर दिया, पंखे के सारे दिए। तो यहाँ पर लीड मिल गई है करण को, और ये मैच पूरा राउंड 2 फाइट। डॉन फॉरवर्ड 2 बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमम यूज कर रहे हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, बॉल कैरी कर ले जाते हुए, और अनब्लॉकेबल यहाँ पर एक और फिर बाहर निकल राउंड 3। So, 1-1 है, let's see। और करण ने बढ़िया यहाँ पर फ्लोट लिया है, पूरा वॉल कैरी करा है, और ये डाउन फॉरवर्ड 3 का सेटअप, और एक और एलपी यहाँ लट्टू घुमाते हुए सुपर का, ये 2 ब्रेक। करण जल्दबाजी कर रहे हैं, अंदर घुस रहे हैं योशी के, इवन हैंड लीड होने के बाद बहुत ही बढ़िया काउंटर। तो बहुत ही बढ़िया साइड स्टेप करके उन्होंने यूज किया है, और ये लट्टू दिखा गया सीधा लॉन्च, बॉल पे बढ़िया कैरी ले गए, एक बार और अच्छा फ्लोट यहाँ पर करण, तो देखते हैं वॉल कैरी तो नहीं हो पाया, और ये फ्लैश मार दिया है अनब्लॉकेबल पे, और यहाँ पर रीसेट पर उन्होंने कर दिया काम, तो थोड़ा ध्यान रखना होगा करण को भी कि रीसेट पर 1 प्रेस करके स्टार्ट, 1+2 स्टन
करण फिर तीसरी कॉम्बो मिस करते हुए इस मैच की। शिवा भाई स्ट्रेस भी आने स्टार्ट हो गए यहाँ पर योशी के। और रेड ड्राइव से ये दूसरी बार करण ने इक्वलाइजर मारा है 2-2 का स्कोर के साथ। बहुत बढ़िया। अच्छा सुभान थोड़ा सा अपने फ्रेंड के जो स्टार्टअप है उसके बारे में बात करेंगे आप। एक्चुअली क्या होता है कि हम जो मोस्टली PSN गेमर्स जो होते हैं, PS4 पे गेमर जो होते हैं, टेकन के कोई भी आर्केड गेम हम खेले उसमें हमें जो सबसे ज्यादा लिमिटेशन जो आती है वो आर्केड स्टिक की आती है। क्यों? उसका रीजन ये है कि क्योंकि इंडिया में कोई भी मैन्युफैक्चरर नहीं है जो आर्केड स्टिक मैन्युफैक्चर करता हो। बाहर से आती है जिसकी वजह से हमें शिपिंग भी लगती है, कस्टम कॉस्ट भी लगती है और हम बाहर की साइड से मंगाकर उनको फायदा देते हैं, उनको प्रॉफिट देते हैं और फिर हमारे पास सामान ही बहुत लेगा काफी टाइम के बाद। तो यहाँ पर हमारी कम्युनिटी को सपोर्ट करने के लिए गेम्स स्टोर इंडिया है, इन्होंने नया स्टार्टअप करा है जिसके अंदर ये हमें पीसी भी देते हैं, बटन देते हैं, हमें इस लीवर देते हैं, कोरियन लीवर इनके पास अवेलेबल है, सामा लीवर भी अवेलेबल है, यहाँ पर हम देख सकते हैं हानिल भी इनके पास है। और मोस्टली क्या होता है कि हम स्टिक भी ले लेते हैं, बटन भी ले लेते हैं इंडिया में, मगर पीसी भी नहीं मिल पाती जो PS4 को सपोर्ट कर। तो हमारे पास पीसीबी भी अवेलेबल है और अगर आपको ऑर्डर करना हो आप गेम स्टोर पे जाके बात कर सकते हैं, वहां पर इनका ईमेल एड्रेस भी है। आपको कोई क्वेरी भी होगी या आपको कोई इश्यू भी होगा, आपको कुछ पूछना होगा तो यहाँ पर भी आपके इश्यू जो होंगे वो सॉल्व होंगे। Okay, all right. Thank you so much for that. Guys, GameStoreIndia.com है इनका वेबसाइट और यहाँ पे आपको गेम्स रिलेटेड सारे पेरिफेरल्स मिलेंगे। आप देख सकते हैं कैटलॉग प्राइस अब वेरी क्या कहते हैं कि बहुत रीजनेबल है मेरे ख्याल से कंपेयर टू अदर यू नो कोरियन प्रोडक्ट्स जो कि बाहर से इंपोर्ट होकर आते हैं। चलिए गाइस, वी विल टॉक अबाउट अदर इन द गेम लेट्स फोकस ऑन द गेम इन प्रोग्रेस। 2-2 यहां पर गौतम एंड काला बहुत बढ़िया सुबह टेक ओवर। तो यहाँ पर दोनों काउंटर निकालने की कोशिश में है मगर यहाँ तो करण ने ही बैटरी निकाल लिया है। यहाँ पर फिर डाउन फॉरवर्ड को यूज करते हुए एक बार और फ्लैश चला देता मगर ये जो है 1+2 और सुखा का अच्छा मूव, एक अच्छी रेंज से इसको करण यूज कर रहे हैं और कॉम्बो का फॉलो अप नहीं कर पाए इतने अच्छे से जो कि काफी उनको डैमेज का फायदा मिल जाता है यहाँ पर। फॉलो अप अच्छे के साथ यहाँ पर उन्होंने पहला राउंड निकाला है करण ने। एक और काउंटर मारा अब फॉरवर्ड 3 का। एक बार और तो यहाँ कहीं ना कहीं डाउन अप ऑफ फॉरवर्ड 3 बहुत ही ज्यादा करण के यूज में आ रहा है जो कि सेफ भी है और ऑन काउंटर लॉन्चर देता और डैमेज भी अच्छा मिल जाता है उसमें। करण जल्दबाजी करते हुए यहाँ पर देखते हैं कि उन्हें ब्रेक मिलेगा या नहीं बॉल का और यहाँ करण बड़ी समझदारी से ब्रेक से निकलते हुए, वॉल ब्रेक मिलता तो डैमेज मिल सकता था आस्था को काफी। एक बार और डाउन फॉरवर्ड 2 पे यहाँ लॉन्च कराया आस्था को बट वॉल कैरी कहीं ना कहीं दोनों कैरेक्टर वॉल कैरी लेने में असमर्थ है। डाउन 2 और एक बार और लो यहाँ पर फाइनली वॉल ब्रेक तो हो ही गई है तो डैमेज भी ऑप्टिमम निकालने की कोशिश करेंगे। नेटवर्क घुमा लिया था करण ने मगर और ये यहाँ पर मिनी कॉम्बो मिलते हुए इनको जो कि राउंड पूरा करेगा वॉल पर। यहाँ पर हर बार ब्रेक कर रहे हैं तलाश
और कॉम्बो भी अच्छी है, उन्होंने मार दी है, मेरे को लगा था यहाँ मिस करेंगे, मगर फ्लैश अगेन और यहाँ पर उन्होंने वेट करा था उन्होंने, मगर फर्स्ट स्टेप तो बहुत अच्छा करा उन्होंने, सेकंड स्टेप में काउंटर खा लिया उन्होंने, मगर यहाँ पे तला ने जबरदस्त कमबैक, दो राउंड डाउन थे मगर यहाँ पे तीन स्ट्रेट राउंड ले जाके उन्होंने वापसी की, बहुत बढ़िया। चलिए सुमन वापस बात करते हैं गेम स्टोर के बारे में, सो थोड़ा और इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं हमारे व्यूअर्स के साथ। ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये वही प्रोडक्ट्स हैं जो हमें बाहर से मिल रहे हैं, मगर क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर ये हो रहा है कि हमें वो कम कॉस्ट में मिल रहा है, एक सर्टिफाइड बायर से मिल रहे हैं और बहुत असिस्टेंस के साथ मिल रहे हैं, क्योंकि अब अगर आप खुद की आर्टिस्टिक बनाओगे तो आपकी बहुत सारी क्वेरीज होती है, वो सब क्वेरीज आप फ्रेंड से ना पूछ के डायरेक्ट जो आपको प्रोडक्ट दे रहा है उनसे पता करोगे, वहां से सपोर्ट मिलेगा तो आप एक बेटर आर्टिस्टिक बना पाएंगे। ये फैसिलिटी भी अवेलेबल है, आप बताओ कि आपको किस तरीके का बॉक्स चाहिए, क्योंकि जो अंदर का सामान है वो आप चूज कर लेंगे वेबसाइट पे जाके हमारे, जो स्टिक्स हो जाएगा, पीएसबी हो जाएगा, बटन हो जाएगा, हार्नेस हमारे पास अवेलेबल है, मगर जो बॉक्स होगा उस बॉक्स को आपको बताना पड़ेगा कि आपको स्टील बॉक्स चाहिए, आपको वुडन बॉक्स चाहिए, तो हम उसी तरीके से बनाकर आपको पूरी आर्टिस्टिक का कॉस्ट बता देंगे कि आपके आर्टिस्टिक का कॉस्ट बैठेगा, आप अपने अंदर का सामान भी चूज कर सकते हैं और विद इन सम पीरियड ऑफ टाइम वो आपको डिलीवर भी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए ये एक सवाल का तो अच्छा जवाब दिया आपने, सो मतलब अगर मैं प्रोडक्ट सेलेक्ट करता हूँ और मैं अगर असेंबल करवाना चाहता हूँ राउंड वन वो भी पॉसिबल है आप। चलिए चलिए ओके, चलिए इट्स 3-2 ताला लीडिंग गाइस, लेट्स गेट इनटू द मैच वंस अगेन। यहाँ पर एक चीज मैं देख रहा हूँ कि तला जो है वो डाउन फॉरवर्ड 2 यूज कर रहा है, मगर अब तक करण ने डाउन फॉरवर्ड 2 का इस्तेमाल नहीं करा, क्योंकि आस्का का जो डाउन फॉरवर्ड 2 है अच्छा मूव है, करण को वो यूज करना चाहिए ताकि देखिए फिर डाउन फॉरवर्ड 2 का यहाँ काउंटर तला ने मारा है उनको, और वॉल ब्रेक भी हम कॉम्बो भी डैमेज भी काफी ले गए वो इस डाउन फॉरवर्ड 2 का, और ये पनिश 1+2 का तो अच्छा मूव यूज कर रहे हैं जो कि एक स्टन मूव है, बट डाउन फॉरवर्ड 2 को कहीं ना कहीं वो यूज नहीं कर रहे जो उनके काफी काम आ सकता है इस बैटल में। राउंड 2 फाइट, तो पहला राउंड या कलर ने निकाल लिया है, इस कॉम्बो का डैमेज भी अच्छा खासा उनको मिलेगा, अच्छा वॉल कैरी कंप्लीट करते हुए कॉम्बो और फ्लोट निकाल ही लेंगे यहाँ पर ऊपर। तला बहुत अच्छा डाउन फॉरवर्ड 2 का इस्तेमाल कर रहा है, एक रेंज से जो यूज कर रहे हैं उस चीज को वो बहुत अच्छा यूज कर रहे हैं। ये देखिए डाउन फॉरवर्ड 2 का बोला उन्होंने यूज कर लिया, लग रहा है वो स्ट्रीम भी सुन रहे हैं शायद, और बहुत बढ़िया अच्छा यूज किया वहां पे, और यहां जल्दबाजी करते हुए उन्होंने और ये यहाँ दो लगातार स्लैश घुमाए थे योशी ने, मगर करण पनिश नहीं कर पाए, और यहाँ पर नो राउंड ब्राउन निकालते हुए तला, तो स्कोर जाता है आपका 4-0 4-2 सॉरी 4-2 हाँ 4-2 से लीड कर रहे हैं। सो सुपान एक बहुत अच्छा सवाल आया यहाँ पे हमारे व्यूअर से, सो व्हाट कंपनी आर दिस लेवल एंड बटन्स, ये किस कंपनी के हैं तो बता सकते हैं? एक्चुअली ये हमारे पास जो लीवर है वो हर कंपनी के आपको मिलेंगे, रेस्टिलिया भी आपको मिलेगा, तामो भी आपको मिलेगा, कोरियन भी आपको मिलेगा, फेंटा भी आपको मिलेगा, हर लीवर के अलग स्पेशलिटीज है, हर कैरेक्टर अलग लीवर पे सूट करता है, आप पहले देखो कि आपका गेम कौन से कैरेक्टर से, आप उसी हिसाब से स्टिक जो लीवर होंगी उसके लिए फिर आप जाइए जो आपको बेस्ट सूट करेगी आपके, आपका अपने फ्रेंड से भी रिव्यू लीजिए, इवन गेम स्टोर इंडिया वालों से भी आप पूछिए, वो भी आपको अपने ही बताएंगे कि आप ये यूज कर सकते हैं ये यूज कर सकते हैं। ओके
चलिए गुड गुड, हमने रसीला से लेके सेंटर तक सभी यहाँ पर स्टिक्स रखे। ओके सो क्या है कि ना सुमार एक जो नया बंदा है कोई गेम खेलने आ रहा है उसको इतनी टेक्निकल नॉलेज नहीं होगी कि मतलब रसीला जो है वो क्या है या एक कोरियन लिवर क्या है वो क्या है। सो उसकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कैसे मतलब वो अगर क्वेरी करना चाहता तो उसके अंडरस्टैंडिंग के लिए गेम स्टोर इंडिया वाले बैठे हैं और वो बताएंगे उन्हें कि आप एज ए बिगनर हो, क्योंकि जो उनकी बेसिक जो एक आर्टिस्टिक जो उन्होंने खुद ही कस्टम में बनवाई हुई है वो 4500 से स्टार्ट है, तो आप उसके लिए भी जा सकते हैं। चलिए बात करते हैं उस पे, चलिए मैच खेलते हैं। यहां पे जबरदस्त प्रेशर बना रहे हैं मॉडल के तला, यहां ये देखिए तला रुकने का नाम नहीं ले रहा है, यहाँ पर करण ने ओवर यूज कर लिया है डॉक ओवर टू मगर फ्लैश के शिकार हो गए। तला बेड, हाँ विप बेड दे रहा है यहाँ पर तला उनको, डाउन पावर टू दबा के क्या हिट करो मुझे, ये देखो फिर एक बार और यहाँ पर फ्लोट ले लिया है करण ने, उनको अच्छे से मालूम है कि अगर ये स्टैंड में जाता है योशी तो मेरे को डाउन पावर टू उठाना है। ये चलिए और ये रेड ड्राइव के साथ उन्होंने मैच को अपना राउंड को निकाला है, बहुत बढ़िया टक्कर दे रहे हैं करण फिलहाल फुल भाई, अभी पूरा स्टेटमेंट दिया है उन्होंने यहाँ पर उस चीज को भी विपरीत करते हुए कि आप भी शेर है तो हम भी सवा शेर है। और ये दोबारा इस बार समझ गए वो इस चीज को, अंदर ज्यादा नहीं कुछ मगर फ्लैश का शिकार दोबारा हुए। आए, वेट तो किया मगर पेशेंस पेशेंस बहुत नहीं रहे थे, वो तैयार नहीं थे। बढ़िया यहाँ पर नी के बाद ये बैक थ्री से बढ़िया पिछले जा रहा है जिसकी वजह से करण जिप भी दे रहे हैं यहाँ पर, देखते हैं अभी तो रिस्ट टू टेन है, वो जरूर समझेंगे इस चीज को कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ मेरे को कहाँ। यहाँ पर स्वॉर्ड एक बार और स्वॉर्ड नहीं खाती घूम रही तो वो अंदर रख ली थी उन्होंने निकाल कर उन्हें लगा कि राउंड तो निकाल ही दूंगा मैं, इसको अंदर रख लेते हैं। बढ़िया, अरे यार बहुत ही बढ़िया उन्होंने रेज आर्ट कम फ्लैश मारा है। 5-2 ये एट्रिक मैच रहा है मेरे ख्याल से तला के लिए, सुबह तीसरा लगातार मैच है उनके लिए। 5-2-2 गाइस, 5-2-2 चलिए कमेंट सेक्शन पे चलते हैं। ओके सोमू दिख रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में, टेकन लखनऊ मारो ताला को गिराकर, उनके दोस्त होंगे पक्का टेकन लखनऊ जो कि प्यार से कह रहे हैं उनको गिराकर मारो, लेकिन इतनी आसानी से नहीं मारा जा सकता ताला को भी फिलहाल जिस तरीके का उनका अभी तक का परफॉर्मेंस रहा है। बट करण गौतम बहुत अच्छा खेल रहे हैं आसुका से और एक अच्छी फाइट दे रहे हैं उनको, ही इज़ नॉट मेकिंग एनी round go uncounted, making him work for each and every round. That's really good. Lego, thank you so much. So guys, in this FT10, the current situation is 5-2-2, Tala leading. 5-2-2, so this is race to 10. Two characters, abhi tak ek bhi character switch dekhne ko nahi mila. We haven't seen any character switch from both the participants so far. So, and again, स्टेज सिलेक्शन भी नहीं कर रहे हैं, बोथ आर पिकिंग रैंडम स्टेजेस ओनली, सो फॉरगेट इन रिलम। नाउ वी नीड टू सी वेयर दिस, आई थिंक दिस इज वेरी क्रूशियल फॉर करण नाउ बिकॉज ऑन द स्ट्रीक थर्ड मैच ही लॉस्ट, सो नाउ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू गेन सम मोमेंटम, ही कम्स बैक एंड टेक दिस मैच, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर करण। अगर यहाँ पे ताला यहाँ पे तीन बैक टू बैक मैचेस निकाल लिया उन्होंने तो वो तो बिल्कुल कंफर्टेबल। यहाँ पर
जो टैकल लखनऊ बोल रहे हैं कि मारो तला को गिराकर, तो तला ने स्टेटमेंट दिया कि आप मेरे को गिराओगे तो मैं उठते ही फ्लैश मारूंगा, और वहां पर ओके फंस रहे हैं और ये अच्छा स्टेटमेंट वो दे रहे हैं फ्लैश के साथ इस चीज को। फाइट फिलहाल गिरा के मारना आसान है, यहाँ देखिए स्लैश फिर और अच्छा इस्तेमाल और यहाँ पर भी पहला फोर रेट देखने को मिला, मगर वहाँ पर सौ लोग छूटे वहाँ पर। यहाँ पर तला जो है वो मैच की स्टार्टिंग पे ही काफी हेल्थ का एडवांटेज ले जाते हैं कॉम्बो निकाल कर कि भाई अब तो मैं एडवांटेज पे हूँ, अब विप यहाँ पर निकाल के मैच को पूरा कर रहे हैं और कैन कैन निकालते हुए एक बार और डाउन पावर टू मारा यहाँ पर तला ने और फ्लोर ब्रेक के साथ वो कई और स्प्रिंग किक भी यहाँ मार दी, मगर तला के पास हेड एडवांटेज इतना है जो तला को भारी पड़ रहा है मैं राउंड निकाल रही हूँ। दोबारा शॉट अंदर रख ली तला ने, ये देखिए और यहाँ पर गलती कर रहे हैं बार बार। चलिए पहला फ्लोर ब्रेक यहाँ पर करंट द्वारा ऑफ के मुंह पर इसमें टॉप लगा रहा है, वेकअप पर आ गए वहाँ पे थोड़े से चुक गए। तलान को रेगुलर करण जो है वो 14 फ्रेम से पनिश कर रहे हैं 2-1 से, दैट्स अ गुड साइन कि उसको कैप्टन नॉलेज है इस चीज की, अच्छी स्टडी करके आए हैं यहाँ पर करण। बिल्कुल बाकी लखनऊ में तो हमारे बहुत ही अच्छे आस का प्लेयर रहता है लिगो नाम से है, वो खेलते होंगे तला के साथ फुल, तो यहाँ पर तला को भी नॉलेज होगी ऑलरेडी आस का। लिगो मुझे दिख रहे हैं राउंड सपोर्ट करते हैं, हाँ वो फुल जोश में इस टाइम वो पूरा कह रहे हैं करण को मारो गिरा कर मारो। एक और काउंटर निकाला यहाँ पर, फिर अगेन वो मैच के स्टार्टिंग में एडवांटेज ले गए यहाँ पर। मतलब हमेशा ये दिक्कत दिख रही है यहाँ पे, हमेशा कला जो है हेल्प पास नहीं और ये अच्छा करते हैं लॉन्च भी यहाँ पर कर दिया है, ऐसा लग रहा है जैसे कि स्टार्टिंग में तला उनसे कुछ लेके भाग रहे हो और फिर करण उसको लेने जा रहे हो भाई वापस कर दे और वो बदले में गिफ्ट खा रहे हैं उसके। जी अभी फिलहाल रेस में लीड कर रहे हैं तला 6-2 का, ये चौथा मैच है। मैं कह रहा था गाइस, जैसे कि मैं कह रहा था आई थिंक दिस इज वेरी क्रूशियल पॉइंट इन दिस रेस, अब करण को आई थिंक ही शुड कंसिडर स्विचिंग ए कैरेक्टर बिकॉज आई हैव सीन कि हमारे बंदे जो है ना थोड़ा लेट कर देते हैं कैरेक्टर स्विच पे, प्रोबेबली मे बी ही कैन स्विच वन, प्रोबेबली कैन ब्रिंग बैक आसुका लेटर एज वेल, बट दिस इज वेरी क्रूशियल फॉर हिम। चार मैच सुबह चार मैच से पीछे हैं, अब उनको यहाँ पे कुछ ना कुछ चेंजेस करना होगा जो इफेक्टिव रहे ताला पे गेंस, मगर फिलहाल ताला यहाँ पर ना करण को रीड करना पड़ेगा क्योंकि वो जो नी मारते हैं वो आई थिंक फॉरवर्ड फोर कमांड मेरे को नहीं पता, उसके बाद जो बैक स्वे करते हैं उसके बाद भी करण बटन प्रेस कर रहे हैं, सेकंड भी क्या हो रही है वो स्टार्टिंग में अपना डैमेज दे रहे हैं जिसकी वजह से क्या होता है कि तला को एक एडवांटेज मिल जाता है उस चीज का बहुत ही ज्यादा। इट्स लाइक स्टार्टिंग वहां दोनों स्टार्ट कर रहे हैं मगर एक बंदा हाफ बार के साथ कर रहा है और एक बंदा फुल बार के साथ, ये डिफरेंस है जो करण को थोड़ा मुश्किल दे रहा है। अगर करण इस चीज पे ध्यान रखेंगे वो अपना डैमेज नहीं देंगे स्टार्टिंग में जिसकी वजह से उनको योशी के अंदर घुसना नहीं पड़ेगा तो बहुत चेंजेस होंगे। आई थिंक करण थोड़ा लीड कम करेंगे जो चार मैचेस का फासला बन गया है। हाँ जी मैं तो चाहता हूँ कि भाई टक्कर का मुकाबला हो 9-9 जाके फिर 10-9 हो। Exactly, हमारे व्यूअर्स के लिए भी एक फाइट साइड स्टेप अगर वहाँ या यहाँ पे स्लैश करके अगर अच्छी रीत में यहाँ पे करें वॉल में ले गए ओ भाई काउंटर काउंटर खा गए पहले फिनिशिंग यस परफेक्ट ओह परफेक्ट, यहाँ पर उन्होंने स्टार्टिंग में पूरी हेल्थ का एडवांटेज दे गए परफेक्ट के साथ। देखिए आपने जैसे ही बताया उन्होंने वहाँ पे लीड कर लिया दोनों के फुल एनर्जी है फुल हेल्थ है और ये काउंटर तो मिल गया था मगर
स्ट्रेट कटवा दीजिए सर। और ये सेटअप उन्होंने दोबारा खा लिया बालकनी ब्रेक के साथ और मिस करते हुए बालकनी। काम नहीं आया। राउंड थ्री तो 1-1 दोनों 1-1 राउंड बढ़िया मगर अच्छा पर है यहाँ पर करण यहाँ पे अच्छा खेल रहे हैं अब घूम के खेल रहे हैं और थोड़ा सा इस चीज का ध्यान ये देखो पिछली बार उन्होंने खाया था मगर इस बार वो हीट करके उन्होंने नहीं खाया है। और जो योश तला है वो भी बहुत इंटेलिजेंट प्लेयर है वो भी एक जो भी टूल है उनका बहुत ही ऑप्टिमम वे से यूज कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए वॉल ब्रेक भी करी उन्होंने और भाई ये देखो भाई ये तो चका रहे हैं दोबारा ऐसा लग रहा है जैसे कि हम पुराने वाले राउंड्स में पहुंच गए हैं जहां पर ये काउंटर मार रहे थे करण बार बार योशी को। अरे फ्लैश और यहाँ पर करण फुल आइडिया मौका नहीं दिया उन्होंने उनको बिल्कुल मौका नहीं दिया और मैं मूव भी जो मारा था वो डिले मारा था कि फ्लैश मिस हो जाए। और यहाँ पर इस बार करण ने एडवांटेज लिया स्टार्टिंग में बट कॉम्बो तो नहीं मिला जिसकी वजह से अब भी करण एडवांटेज में। और इस बार उन्होंने ग्रैब दूसरी पकड़ी ये एलर्जी थोड़ी जनरेट करिए यहाँ पर करण ने व्यूवर्स के लिए और हमारे लिए भी। हाँ जी बिल्कुल चलिए तो गाइस यहाँ पर स्कोर 3-6 है 3-6 यस एग्जैक्टली 3-6 है करण 3 और 6 ताला है। चलिए थोड़ा सा गेम स्कोर के बारे में और बात करते हैं। सुभान यहाँ पे कैटलॉग में दिखा रहा हूँ तो कैटलॉग में जैसे कि मैं पूछ रहा था कि वो लोग कस्टम स्टिक खुद भी बना के देते हैं राइट। कुछ प्रॉब्लम आती है तो उसका सॉल्यूशन निकलेगा। जो पार्ट खराब हुआ है वो पार्ट रिप्लेस भी करेंगे। जैसे कि हमारे पास जो रबड़ होती है ये जल्दी जो होती है उसका यूज ओके वो घिस जाती है तो हमारे पास रबड़ भी अवेलेबल है कि आपकी अगर रबड़ खराब होती है तो हम रबड़ भी लगा देंगे। बाकी तो कोई स्टिक में इतना बड़ा टेक्निकल इश्यू नहीं है कि वो खराब हो जाए। जो अगर खराब भी होती है तो उसका भी कोई इश्यू नहीं है उसकी भी आप जो भी क्वेरीज आप सारे गेम स्टोर पे पूछिए मैं भी यहाँ पर बैठा हूँ आपका जवाब देने के लिए। मतलब फुल आफ्टर सर्विस सपोर्ट में ये कह रहे हैं फुल आफ्टर सर्विस। और एक चीज मैं आपको बोलूंगा कि एक छोटी सी बात आरकेल स्टिक का वन स्टॉप सॉल्यूशन है गेम स्टोर इंडिया। और यहाँ पर एक बार डाउन फॉरवर्ड 2 यहाँ पर थोड़ा दूर से चलाया था करण ने तो कहा तो डाउन फॉरवर्ड 2 ऑप्टिमम वे पे यूज कर ही रहे हैं तो जहाँ उन्होंने वहीं पर उनको टांग दिया और बढ़िया यहाँ पर उन्होंने मेकअप फ्री में और वेट करा यहाँ पर करण ने उस चीज के लिए स्पेसिंग अच्छी बनाकर बहुत ही बढ़िया वापसी। आओ भाई कोई और दोनों रेस्पेक्ट दे रहे हैं एक दूसरे को रेस्पेक्ट दे रहे हैं कह रहे हैं कि मैं नहीं दूंगा भाई तुमको एडवांटेज और मगर करण ने गलती कर दिया बहुत ही बड़ा विप दिया यहाँ पर। करण थोड़ा इस बार देख रहे हैं अगर हेल्थ भी कम है तो ज्यादा अंदर घुसने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। He's waiting ताला को आने की वेट मगर वहां भी अपनी कलाकारी चका रहे अच्छे से। और कैन देखिए उसका यहाँ पर एडवांटेज भी मिला उन्हें उस चीज का पेशेंस उन्होंने रखा है जिसका उन्हें एडवांटेज भी मिला सही मौके पर उन्होंने कॉम्बो निकाल के डैमेज निकाला है। चलिए
पैरी और पैरी घुमाई थी यहाँ पर दूसरी पैरी अगर साला अच्छी से मुझे भी खिलाड़ी लगा आए अरे वाह साला आराम से करण ने अपना नाश्ता पानी करके निकाला रेजा बहुत टाइम था उनके पास टाइम भी काम मगर टाइम देखे तो चार सेकंड बचा तो उन्होंने वेट करा भाई चार सेकंड तो है रेजा निकाल ले तो कौन सा ज्यादा टाइम लगता है और यहाँ फ्लोट लेने में नाकाम हुए योशी प्ले मैं आपको एक बात बताता हूँ फैक्ट बताता हूँ कि कुछ टाइम पहले एक टीम पे टूर्नामेंट हुआ था और टीम टूर्नामेंट था जिसके अंदर योशी तला आस्का करण हम तीनों एक ही टीम में थे तो ये भी एक फैक्ट है तो यहाँ पर हम लोग साथ में खेलते थे जिसकी वजह से एक दूसरे का गेम प्ले मालूम है एक दूसरे को भी थोड़ा तो ये हमारे रेस टू टेन के लिए एक अच्छी बात है दोनों एक दूसरे फैमिली रहे और यहाँ पर अच्छे मैचेस दिखा रहे हैं और जैसे कि हमने देखा अभी करण ने वापसी करी है 6-2 से 6-4 पर आए हैं और दैट्स वेरी गुड स्टफ गुड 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 कमबैक हियर दो बैक टू बैक मैच और बहुत क्रूशियल जंक्शन में इन्होंने निकाला है करण ने ये दो मैच सो अब जो है ऑलमोस्ट इक्वलाइजिंग के ऑलमोस्ट कगार पे हैं मगर अब देखना होगा तला क्या चेंजेस करते हैं बिकॉज़ यहां पर मैनी जो है वो अपील कर रहे हैं तला से कि रियल कॉस्ट्यूम लो योशी की मगर कस्टम कॉस्ट्यूम अलाउड नहीं है तो टेकन लखनऊ कस्टम कॉस्ट्यूम्स अलाउड नहीं है सो वो एक चीज ध्यान रखना होगा ब्रदर फॉर जॉइनिंग अभिषेक कृष्णा थैंक यू सो मच शाहिद थैंक यू सो मच लेगो इट्स पीक तला खुद भी कमेंट कर रहे हैं इनफैक्ट कमेंट सेक्शन में तला खुद अपने सपोर्टर्स एंड अपने फ्रेंड्स को जवाब दे रहे हैं वहां पे आई नो बहुत फ्रेंडली तला भी बहुत ज्यादा एंटरटेन कर रहे हैं मैं ये पूछना चाहूंगा कि प्लीज कौन सी रियल कॉस्ट्यूम क्या यहाँ बात चल रही है यहाँ पर बोल रहे हैं प्रोबेबली कस्टम कॉस्ट्यूम की बात कर रहे होंगे लेकिन मैं बस अपने फ्रेंड्स को ये बताना चाहूंगा कि कस्टम कॉस्ट्यूम अलाउड नहीं है गाइस सो वो एक कारण है प्रोबेबली जो कॉस्ट्यूम आप देखना चाह रहे हैं वो शायद वो सेलेक्ट नहीं मिल पा रही है हाँ जी विशु सिंह हियाची वाला कोई पर नहीं है आई थिंक कैन यू रीड दिस कमेंट ये पूछ रहे हैं कि हियाची वाला कोई प्लेयर नहीं है आई थिंक यही है मेरा भाई प्लेयर तो सभी कैरेक्टर के हैं आज जो मैच है वो इन दो बंदों का है जो एक योशी से खेलता है आस्का से खेलता है अगर आपको हमारे हियाची के मैचेस भी देखने हैं हमें सब्सक्राइब कीजिए लाइक करिए और शेयर का लाल वाला बटन जरूर दबाइए इन फॉरवर्ड आपको हम हियाची के मैचेस भी दिखाएंगे मिशी मास भी हमारे पास अच्छे है एक बार और देखिए शिवा यहाँ पर ये डाउन फॉरवर्ड टू का तला बहुत अच्छे से यहाँ पर करण यूज कर रहे थे डाउन फॉरवर्ड टू मगर फिर उन्होंने इस्तेमाल करना राउंड टू बंद करा थोड़ा सा यहाँ पर मैं जयपुर से बोलूंगा कि भाई इसको रिकॉर्ड कर लो बढ़िया क्लिप निकालोगे आप इस पे यहाँ पर क्योंकि बहुत अच्छे कॉम्बो था दोनों एक क्योंकि दोनों कारीगर से और कारीगरी कर रहे हैं फुल अपनी यहाँ पर उन्होंने धोखा दे दिया हाई की जगह मिड मार दिया जिसकी वजह से बॉल पे स्प्रेड में मिला है एक बार और डॉट फॉरवर्ड टू एक बार और वेट करा उन्होंने क्या स्लो मोशन देखने को मिला यहाँ पर बढ़िया ट्रेड था वो बस थोड़ा सा ग्रेट एक बार आउट ऑफ फॉरवर्ड टू मगर यहाँ पर उन्होंने भी अपना काउंटर दिखा दिया है यहाँ पर भले से करण डाउन फॉरवर्ड टू यूज नहीं कर रहे हैं मगर ये उड़ती हुई लात यूज कर रहे हैं जो फॉरवर्ड थ्री से निकलती है नाम मेरे को नहीं मालूम इसका बट इसका डैमेज बहुत अच्छा मिलता है और हिट बॉक्स भी अच्छा है इसकी क्या बोल रहा है राउंड 4 फाइट कोई छेड़का नहीं हमारे व्यूअर्स को एक और चीज मुझे बताना होगा गाइस दिस इज नॉट ऑन PSN ये आज हम स्टीम पे कर रहे हैं दिस इज द फर्स्ट टाइम वी आर स्ट्रीमिंग ऑन स्टीम दोनों प्लेयर्स जो हैं स्टीम के खिलाड़ी हैं स्पेशल बिकॉज़ टू हैव दिस मैच ओके वी गेट हेल्प विद दिस मैच गाइस बट यूजुअली
most of the participants are from PSN India community, PS4. आर्यन ब्लॉकेबल यहाँ पर बहुत देर बाद उन्होंने ये जो योशी के यहाँ पर तीन मूव जो यूज कर रहे हैं ये बहुत ही ज्यादा ऑप्टिमम यूज यहाँ पर कर रहे हैं तला बहुत ही सही टाइम पे उन्होंने यूज करे इवन बीच में उन्होंने इसका यूज कम करा था जहाँ पर करण वेट कर रहे थे मगर यहाँ देखा उन्होंने करण वेट नहीं कर रहा तो उन्होंने फिर उन मूव का वापस यूज करना स्टार्ट कर दिया तो गाइस स्कोर यहाँ पर 7-4 है 7-4 और ये जो है रेस मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी खत्म होगा क्योंकि अच्छी बात है लास्ट वीक थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट रहा था रेस 10 को लेके ओवेस वर्सेस एमरल्ड मनीष वहां पे एक तरफा रहा बट गाइस वी विल वेरी सून वी विल ब्रिंग द रिवेंज रबर मैच बिटवीन ओवेस वर्सेस एमरल्ड मनीष बहुत जल्द वो मैच भी होगा बट फिलहाल आज तो चमक रहे हमारे करण गौतम एंड तला बहुत ही अच्छा खेल रहे हैं दोनों यहाँ विष्णु सिंह बोल रहे हैं कि उन्होंने कभी किसी हेची प्लेयर को खेलते हुए नहीं देखा उसका एक रीजन ये है कि लोगों को लगता है आई थिंक थोड़ा है भी हेची जो है और मिशी मास्टर थोड़ा नर्फ हो गया है उसके पास टूल्स तो है मगर वो ऑप्टिमम टूल्स नहीं है जो कि और मिशी मास्टर के पास है तो इस रीजन की वजह से जो प्लेयर्स होते हैं वो डेविल जी और कजियो की तरफ ज्यादा जाते हैं हीएची के यूज करने ज्यादा तो इसलिए हीएची के प्लेयर कम है अब भी हीएची के प्लेयर हैं मगर इन फ्यूचर आप हमसे जुड़े रहेंगे स्ट्रीम पर आएंगे तो आपको दिखेंगे वो तो गाइस मैच स्टार्ट हो गया है यहाँ पर दोनों पोकिंग कर रहे हैं धीरे धीरे ऑले ऑले डैमेज निकाल रहे हैं ऐसी लग रहा है जैसे लो पैरी खत्म ही हो गई है टैगन से ये अच्छा हैट्रिक के साथ यहाँ पर करण ने मूव अपना देकर मैच को अपने नाम कर लिया लो मिड एंड अप ये 1+2 बहुत देर बार करण ने घुमाया है जो कि कारीगर भी काफी हुआ है और काउंटर पे अगर कॉम्बो लेने में समर्थ है और ये डैमेज बहुत ही ज्यादा जाएगा इसमें एंडर मिस कर दिया मगर यहां नहीं मौका दिया वेट किया ओके ओके बहुत ही बढ़िया यहाँ पर बहुत ही बढ़िया वापसी करी थी तला ने पिछले मैच में यहाँ पे और उसकी वजह मैं एक चीज पर यहाँ पर अप्रिशिएट करूंगा करण को वो फ्लो टेक मिस नहीं कर रहे हैं ये वेकअप स्प्रिंग के साथ एक्शन रिप्ले करते हुए तला पिछले मैच की तरह फ्लैश पे उसको काउंटर करते हुए तो स्कोर 8-4 है डबल की लीड पर है गेम स्टोर है सुमन जी गेम स्टोर है ये कहां कहां पे अवेलेबल है इसकी वेबसाइट ये सारे सोशल प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है फेसबुक पर अवेलेबल है इंस्टाग्राम पर अवेलेबल है और वेबसाइट है ये देखिए आप ईमेल एड्रेस आपको नीचे दिया हुआ है info@gamestoreindia.com वहां पर आपकी कोई भी क्वेरी होगी आप पूछ लीजिए आप जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए सब आपको प्रोवाइड होगी और इन टाइमली आपको प्रोवाइड होगी और बेस्ट आफ्टर स्टे सर्विस के साथ प्रोवाइड होगा यहाँ पर शाहिद भाई आ गए हैं स्टीम पर ये बोल रहे हैं कि शिवा का वॉल्यूम कम है थोड़ा गेम का वॉल्यूम कम करके शिवा का वॉल्यूम बढ़ाए और मेरा वॉल्यूम ठीक बता रहे हैं मेरा वॉल्यूम के साथ दिक्कत रहेगी शायद
क्योंकि मेरे माइक के साथ दिक्कत है जो कि मैंने आइडेंटिफाई कर लिया है, तो कुछ दिन लगेंगे मुझे एक नया माइक लेने में, तब तक मेरे साथ बैठ करना पड़ेगा आप लोगों को। बट फिलहाल आज का दिन वी हैव शुभान विद अस एंड बहुत अच्छी कमेंट्री कर रहे हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट दे रहे हैं, सो वेल डन शुभान भाई, एंड आई कैन सी लॉट ऑफ यू नो अप्रिसिएशन फॉर यू ऑन द कमेंट सेक्शन एज वेल, सो वेल डन, थैंक यू भाई, थैंक यू फॉर द सपोर्ट। So, देखते हैं करण अब किस माइंड सेट से उतरते हैं, जो गलती उन्होंने पिछले मैचेस में करी है वो उसको उनको अपना रिटर्न नेचर करके उन सब गलतियों को एक साथ रखकर और उनको सब जगह वहां पर। हाँ जी, अब मेरे ख्याल से करण के पास ज्यादा मौके नहीं है, बिकॉज ऑलरेडी 8-4 का स्कोर है यहाँ पे, सो ही डजंट हैव मच अपॉर्चुनिटी फ्रॉम हियर, सो यहाँ पे उनको एक परफेक्ट गेम दिखाना होगा। यहाँ पर डक करना था उनको, ये जो रिवर्स नहीं होती है ग्रैब जो योशी ने यहाँ पर ली है, तो इसके लिए आपको बचना हो तो आप डक कर सकते हैं। पिछली बार जब भी मूव चलाया था, पिछली बार करण ने मिड मारा था, इस बार हाई मारा फिर भी वेट नहीं करा, एक बार और डक पनिश करते हुए यहाँ पर। राउंड टू फाइट, दोनों एक दूसरे को रेस्पेक्ट दे रहे हैं यहाँ फुल। अरे फ्लैश यहाँ पर करण फ्लैश मिस नहीं कर रहे हैं, भले तो उन्होंने डाउन फॉरवर्ड टू निकाल लिया है, वो फ्लैश को पनिश नहीं कर रहे हैं। और कैन कैन भी यहां निकाली उन्होंने, अरे यहां पर बढ़िया कम फ्रेम के मुंह के साथ उन्होंने जो उनका स्टैंड है उसको काटा है। एक चीज और है कि अगर बैकडेश पर हमारा हाफ स्टैट हो तो बहुत सारे सेटअप से हम बाहर निकल सकते हैं, जैसे कि योशी ने अभी अनब्लॉकेबल मारा था, अगर हम बैकडेश पे हमारा हाथ होता तो हम उस सेटअप से निकल पाते, इवन हमें एक अपॉर्चुनिटी भी मिलती उसको भी पनिश करने के लिए। तो हाँ, अगर हमारा बैकडेश होता है तो सामने वाला जो अपोनेंट होता है उसको उसके आधे मूव तो वैसे ही कम हो जाते हैं जिनकी रेंज नहीं होती है, तो बहुत एडवांटेज मिलता है उस चीज को। उसके लिए क्या होता है कि हाँ, जब बंदे नए बिगनर आते हैं टेकन पे तो वो क्या काम करते हैं, मूवमेंट पे ना जाके कॉम्बोस के लिए पहले जाते हैं। कॉम्बोस भी करो आप, मगर अपना बैकडैश को भी धीरे, देखो बैकडैश ऐसा तो है नहीं कि एकदम आ जाता है, स्टार्टिंग से उसको लेकर प्रैक्टिस के साथ चलना पड़ता है। कुछ मैचेस आप स्टार्टिंग में हारोगे भी, जब आप बैकडैश नहीं कर पाओगे आप फंसोगे भी, मगर धीरे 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 आपको जब उसका एडवांटेज दिखाई देगा बैकडैश का तो आप यूज करने लगोगे उस चीज को। और यहाँ पर वॉल पर है करण, कर सकते हैं यहाँ पर, अरे मामा स्लैश कर लो, रुकना था उनको स्लैश के लिए। Current to 4. Now from here, it's a do or die situation for Karan Gautam. And ये race के अंतिम match भी हो सकता है अगर Karan यहाँ पे वापसी नहीं करते हैं तो. But tight point है तला के लिए. Karan को यहाँ पर रोकना पड़ेगा तला को. So from here everything is for Karan, it's a do or die situation from here, guys. But अच्छी fight दे रहे हैं, बहुत अच्छा fight देखने को मिल रहा है दोनों के द्वारा. Crucial juncture में दो matches उनको निकालने थे, उन्हें निकाला. तो यहाँ पर फ्लेमिंगो जॉब ब्रेकर है, हेलो पवन भाई कैसे हैं आप, और यहाँ पर नाज बोल रहे हैं जो ये रेस टू टेस्ट जीतेगा उनकी तरफ अपनी तरफ से वो उनको कोरियन लीवर गिफ्ट करेंगे। भाई ये नाज जो है इसकी बातों पे मैं बिल्कुल भरोसा करता हूँ, और ये मेरे घर से दूर नहीं रहता है, बहुत ही पास रहता है, तो गाइस इसने जो बोला है ये इसको करना तो पड़ेगा, अगर इसने कहा है अब ये तो ये एक बहुत पहले की बात है, नाज ने मेरे को पिटबुल का पप्पी भी एक गिफ्ट करा था, किया था उसने, दिया आपको हाँ, अरे अच्छा। मेरे को कह दिया
पूरा इसमें कर दिया था। फिर एंड टाइम में मैंने कहा भाई रहने दो, मेरे को ऐसा अच्छा लग रहा, तुम इससे पैसे भी नहीं ले रहे हो और गिफ्ट भी कर रहे हो, तो मैंने वापस कर दिया। नहीं अब नहीं देखते हैं वो लीवर गिफ्ट करते हैं नहीं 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 करते लीवर हम हैं। वापसी नहीं करेंगे, ऐसा कोई काम हम नहीं करेंगे, हम जरूर वो, लेंगे। और वो हम खुद रखेंगे, अगर तला नहीं बिल्कुल लेंगे तो हम नहीं लेंगे भाई। गलती थी, दोहराना है इस बार। भाई ये स्ट्रीम ऐसे अटक क्यों रही है? अटक क्यों रही है? सही तो चल रही है कि मैं भी हाँ, ये स्ट्रीम से थोड़ी सी थोड़ी लैग दिख रही थी स्ट्रीम पे आज। नहीं वो सही चल रही है बीच में, आई थिंक उसके लिए बोल लोगे लोडिंग के लिए। अच्छा आशीष भाई बोल रहे हैं कि फिर तो देखना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, बट यहाँ पे सही है और ये आखिरी मैच भी हो सकता है कि तो बार स्प्लैश की तरफ लीड का एडवांटेज ले जी, वंस अगेन एडवांटेज। पर एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा, करण जब भी अपने मैच देखेगा उसको ये लगेगा कि उन्होंने इस मैच में डाउन फॉरवर्ड थ्रू बहुत ज्यादा खाए हैं। डाउन फॉरवर्ड थ्रू काफी बार खाए और उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, तो ये भी एक चीज है जो वो नोटिस कर सकते हैं। टाइम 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 निकला जा रहा है करण के लिए, यहाँ पर टाइम स्कैम मारने के लिए करण पुल बढ़िया वहां पर उन्होंने देखिए बैक डैश का नजारा दिखाते हुए यहाँ पर तला लग रहा है, वो सुन रहा है, कह रहा है कि भाई देखो बैक डैश है मेरे पास, मैं करो। चलिए फाइनली और बहुत ही बढ़िया डाउन फॉरवर्ड टू करण, ये बहुत ही बड़ा साउंड निकाला है डाउन फॉरवर्ड टू। अरे अरे यहाँ पर हाँ ऐसा हो रहा है कि पहला लॉन्च भी निकाल रहे हैं, मगर कहीं ना कहीं वो ओकाई पे या तो फ्लैश खा लेते हैं या कुछ और गलती कर देते हैं। ओके करण और राउंड 3 पेशेंस फाइट चैंपियनशिप देखने मिला था, उन्होंने वेट किया फसे नहीं और वो फुल वेट करा यहाँ पर करण ने, वेट किया मगर फिर आ गए डाउन फॉरवर्ड टू। परफेक्ट परफेक्ट राउंड और ये गाइस आज के मैच का आखिरी राउंड हो सकता है, मगर करण क्या यहाँ से वापसी कर पाएंगे फाइनली? और ये रोक लिया उन्होंने करण ने कि भाई कहाँ जा रहे हो, इधर सुनो इधर, अब डाउन फॉरवर्ड टू दिखा देना कि भाई बहुत मारे आपने मेरे को, लो एक वापस ले लो, ये लो चलिए। यहाँ पर करण को फिर जाना चाहिए अब यहाँ पर, क्योंकि वो सेट पॉइंट पर है। अरे वाह फाइनल राउंड, चलिए लगता है यहाँ पर एक और मैच देखने को मिलेगा हमें, मैच बिल्कुल हम देखना चाहते हैं तो वही तो देखना है, करण निकालेंगे। चलिए पहले अटैक उनकी तरफ से, अरे वाह फिर वो फ्लैश को पनिश नहीं कर रहे हैं तरह से। माइनस में यहाँ पर करण ने दबा रहे, करण माइनस माइनस मुंह मार कर एक बार और फ्लैश का नजारा दिखाते हैं। ऑल राइट गाइस, ऑल राइट, ताला टेकिंग दिस एग्जीबिशन रेस, बहुत ही बढ़िया, कंग्रेचुलेशंस, वेल डन करण गौतम, बहुत अच्छा खेले हैं, बहुत ही दोनों बहुत अच्छा खेले, करण ने भी बहुत अच्छा खेला, बहुत अच्छा खेले, थैंक यू सो मच गाइस। With this, आज का एग्जीबिशन F10 विनर ताला, कंग्रेचुलेशंस। ऑल राइट सुमन, क्या कहते हो? बहुत ही बढ़िया मैचेस देखने को मिले यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि ये मैच एक तरफा रहा हो, करण ने बहुत लॉन्चर्स निकाले, बहुत काउंटर मारे, मगर कहीं ना कहीं वो फ्लैश में फंस रहे थे, अनब्लॉकेबल में फंस रहे थे, कॉम्बोज भी ऑप्टिमम नहीं मार रहे थे, बॉल कैरी उसको मिस कर रहे थे, बट एंड में आते आते कला ने अपना गेम को बहुत अच्छा ले लिया,
कॉम्बोज पूरे मारे हैं, डॉन फॉरवर्ड 2 को ऑप्टिमम यूज करा है, फ्लैश ज्यादा नहीं मारी है। फ्लैश मारी भी है तो करण उसको पनिश नहीं कर पाया। आई थिंक वो अगर मैच देखेंगे तो नेक्स्ट अगर हम रिवेंज मैच कर पाएंगे तो उसमें और बेटर अच्छी इंप्रूवमेंट अच्छी करके दिखाएंगे। चलिए गाइस, अगर आप लोग हमारे स्ट्रीम को सब्सक्राइब प्लीज हिट द लाइक एंड सब्सक्राइब बटन आगे के वीडियोस को भी दबाइए। So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're right to me. You think that I'm afraid that I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. Prices compared with international brands, which is a listing. Please do check that out. Guys, this is the first time we are introducing any product on the screen. This is only because we want to know a basic product by the idea that we are So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're right to me. And बस मैं यही बोलूंगा कि कुछ भी क्वेरी होगी आप गेम्स फॉर इंडिया पे जाइए, वहां पर आप सारी क्वेरी का आंसर मिलेंगे। वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर एनी आर्केड स्टिक प्रॉब्लम या कुछ भी, अगर आपको आर्केड स्टिक के रिगार्डिंग कुछ भी है तो वन स्टॉप सॉल्यूशन गेम्स फॉर इंडिया। बस ये बोलूंगा और सेकंड बोलूंगा कि काफी अच्छा लगा मेरे को यहाँ पर मैचेस देख के और शिवा भाई आपके साथ। सो लेट्स बैक फॉर द डे। ऑलराइट, वी विल वाइंड अप टुडे सैटरडे नाइट लाइव। इसी के साथ हम लोग वाइंड अप करते हैं गाइस। नेक्स्ट वेडनेसडे रश में फिर से एक और दो अच्छे नए पार्टिसिपेंट्स के साथ हम मीट करेंगे। प्रोबेबली हम कुछ रिवेंज रबर मैच की कोशिश करेंगे शेड्यूल करने का। सो यू विल गेट टू सी फ्यू रिवेंज मैचेस, बिकॉज बहुत सारे रिवेंज मैचेस हमारे भी पेंडिंग पड़े हैं। सो वी विल प्रोबेबली ट्राई टू शेड्यूल दोस मैचेस। थैंक यू फॉर ऑल द सपोर्ट ऑन द कमिंग सेक्शन। जस्टिस निल्सन, ऋषभ आर सिंगिंग, आर शिगिंग, राइट मिस्टर शाहिद, डेमो मैन, नाज का मैंने नोट डाउन कर लिया है। सो विनर को एक लिवर मिलेगा, सो जो कि मैंने नोट डाउन कर लिया। फ्लेमिंगो ब्रेक, थैंक यू सो मच ब्रदर। सो वो भी हमने नोट डाउन कर लिया। सो वंस अगेन गाइस, विद दिस वी विल वाइंड अप टुडे सेशन। थैंक यू सो मच, स्टे सेफ गाइस, घर पे अपना ख्याल रखिए, मास्क पहनिए, बाहर जितना कम जा सकते हैं जाइए, अवॉइड करिए, ओनली बहुत इंपॉर्टेंट काम के लिए बाहर जाइए एंड अपने आप को सुरक्षित रखिए। थैंक यू सो मच गाइस फॉर ऑल द सपोर्ट। वी विल कम बैक वंस अगेन विद वेडनेसडे रश विद अ न्यू फिक्चर विद न्यू पार्टिसिपेंट्स। थैंक यू सो मच एंड लाइक यू सेड, प्लीज प्लीज सपोर्ट गेम स्टोर एज वेल एंड ऑल्सो सपोर्ट आफ्टर टू गेमिंग। शुभान, एनीथिंग यू वांट टू ऐड टुडे? बस अब तो ऐड कर ही दिया है। अब नेक्स्ट वेडनेसडे या सैटरडे के लिए हमारे साथ स्ट्रीम पर जुड़ी रहिएगा। और अगर आप अपना रिस्ट टू 10 करवाना चाहते हैं और इफ यू आर इंटरेस्टेड तो टेकन इंडिया में सेवा है, आप उसको टैग कर दीजिए और आपका भी रेस्ट टू 10 हो जाएगा। कोई इशू नहीं है आपके मैच के प्लेयर के साथ, बस मैं यही ऐड करना चाहता हूँ। बाकी सब सब वेल डन, वेल गुड। चलिए फिर विद दिस गुड नोट वी विल टेक अ बाय। बाय गाइस, टेक केयर, सी यू, थैंक यू सो मच वंस अगेन, वी विल सी यू ऑन वेडनेसडे रश। थैंक यू सो मच।